हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? वो बहुत अच्छे होंगे। और वेलकम टू ऑल ऑफ इन माय चैनल ओम साई राम सौम्या। हमारे चैनल ओम साई राम सौम्या में सबका बहुत बहुत स्वागत है। और सुबह हो गई है, सारा चीज़ हो गया। आज मैं कोई वैसा वीडियो लेके नहीं आई हूँ, मतलब रूटीन वाले वीडियोस जो होते हैं वो लेके नहीं आई हूँ। आज एक रिक्वेस्टेड वीडियो है जो आजकल ट्रेंड में है, शायद सब कोई कर रहे हैं। मैं सोची नहीं करूँगी, लेकिन क्योंकि रिक्वेस्ट आया है तो एक बार, मतलब जो कर सकते हैं वो तो कर सकते हैं ना। तो अभी स्नीजिंग चैलेंज जो अभी सब चल रहा है, मैंने सोचा था मैं नहीं करूँगी क्योंकि मुझे स्नीज नहीं होती है, मुझे छींक नहीं आती है ज़्यादातर करके। मुझे सर्दी भी होती है तब भी छींक नहीं आती उतनी। तो ये अपने आप में एक और चैलेंज है मेरे लिए, क्योंकि छींक मुझे जल्दी नहीं आती है। सर्दी भी बहुत ज़्यादा होगी तो ही छींक आएगी, अदरवाइज़ मुझे छींक ज़्यादा नहीं आती है। होता है नाक में आदमी, हम लोग कोई कोई जिनके छींक नहीं आते वो पेपर का ऐसे लंबा बना के फिर नाक में डाल के छींकते हैं, वो भी नहीं, मेरे से नहीं होता, वो भी उससे भी मुझे छींक नहीं होती है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है और मैं वही आज चैलेंज लेके आई हूँ। तो आज मैं कुछ 2-3 चीज़ें लिया है मैंने। तो ये देखिए, ये लाल मिर्च पाउडर, 2 सूखी लाल मिर्च, और ये है शायद मैं पहली बार ले रही हूँ ये काली मिर्च, जिससे छींक बहुत ज़्यादा होती है अगर नाक में लग जाए तो। और कुछ नहीं है मेरे पास। तो ये 2-3 चीज़ें हैं जिनसे मैं ट्राई करूँगी कि छींक आ जाए। देखते हैं, वैसे मुझे छींक नहीं आती है और शायद नहीं आएगी। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अगर छींक आ जाए तो हैंकी, है ना। गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो मुझे भी नहीं मालूम, कि क्या होगा क्या नहीं होगा, छींक आएगी नहीं आएगी मुझे नहीं पता। तो सबसे पहले लाल मिर्च खतरनाक वाली। तो ये छींक तो कब आएगी, जब आप सब्जी में वो फ़ौरन में डालते हैं ना, तड़के में, तो वो तो छींक छींक के हालत ख़राब हो जाएगी। लेकिन ऐसे छींक नहीं आएगी। देखते हैं, चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए छींक लाने की कोशिश करते हैं। और सबसे पहले ये लाल मिर्च लिया मैंने, इसे तोड़ लेते हैं। ये कोशिश करते हैं। छींक तो नहीं, खांसी आ रही है। कोई छींक नहीं, मुझे छींक आती ही नहीं। थोड़ा सा लग रहा है, बस छींक नहीं आ रहा है। एक और मिर्ची ट्राई करते हैं। खांसी हो रही, छींक नहीं हो रही। आंखों में पानी आ जाएगा लेकिन छींक नहीं आएगा, ऐसा ही है। तो ये चारों से आने आने हो रही है, लेकिन आ नहीं रही है मुझे छींक। तो ये फेल हो गया, इसे रख देते हैं। दूसरा ट्राई करते हैं। मिर्ची चम्मच ले लेते हैं। ये देखिए, ये अच्छी मिर्ची है। ये बहुत पास लेके मैं नहीं चलूँगी, क्योंकि नाक के अंदर चल जाएगा तो हालत ख़राब हो जाएगी। तो इससे भी छींक नहीं आ रही मुझे। अब मेरी कोई छींक नहीं आएगी मुझे। मुझे छींक नहीं आती जल्दी। इसे तो बिल्कुल नहीं। तो ये भी फेल हो गया।
थर्ड वन देखते हैं, काली मिर्च। इससे मुझे अक्सर छींक आ जाती है कभी कभी, जब ये जैसे डब्बे में डालना होता है तो इसका जो उड़ता है डस्ट वगैरह, तो उससे छींक आ जाती है। चलिए इससे ट्राई करते हैं। नाक में पानी आ गया है लेकिन छींक नहीं आ रहा है। कोई छींक नहीं आई है, तो तीनों के तीनों जो है फेल हो गए। मुझे डस्ट से थोड़ा वो छींक आ जाता है, लेकिन डस्ट कहाँ से लाऊं? तो ये नाक तक लग रहा है कि यहाँ तक छींक छींक है, मतलब छींक आ रही, स्नेजिंग का लग रहा है, लेकिन ऐसे नहीं। नाक में पानी आ गया लेकिन छींक नहीं। एक और देखते हैं। एक छींक छोटी सी, मुझे छींक आती है तो बहुत बड़ी वाली छींक आती है। ये इससे छींक बहुत लोग को आ जाती है, मुझे नहीं आ रही। देखिए हम लोग घर में खाना बनाते हैं ना, तो हम लोग को इस सब की आदत सी है, तो छींक जैसा लग रहा है, लेकिन छींक आने यहाँ जरूर एक लहर जैसा हो गया, क्योंकि इतना पास ले जाके हम लोग करेंगे तो थोड़ा सा होगा ना, गर्मी हो रही है। और ये देखिए, ये तीनों चीज़ों से मैंने ट्राई किया, लेकिन इससे छींक आती है लेकिन नहीं आ रही। तो फाइनली छींक मुझे नहीं आई है। एक बार छींक आई थी थोड़ी सी, तो उतना छोटा सी छींक मुझे नहीं आती, बहुत बहुत तेज़ की छींक आती है, अगर आती है तो ऐसी छींक नहीं आती है मुझे। लेकिन नाक में पानी हो गया, आँख में पानी हो गया, नाकों में पानी आ गया, आँख में पानी हो गया, लेकिन छींक नहीं आई। वैसी वाली छींक जो आनी चाहिए, धड़ाधड़ ये सब चीज़ से। तो ये तो फेल हो गया और मुझे छींक नहीं आई। तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो थी, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग, थोड़ा सा फ़नी है, तो मैंने सोचा चलो कर लेते हैं। मतलब बहुत खास रिस्क वाला चीज़ तो मैं नहीं करूँगी। मुझे लगा क्योंकि हम लोग खाना पीना बनाते तो इन सब का हम लोग को आदत है, हर चीज़ का थोड़ा सा। यहाँ पर जोर लहर हो गया क्योंकि मिर्ची को पास ले जाके हम लोग उसको सूंघ रहे हैं, तो होगा ना, कुछ तो असर होगा। तो चलिए, ये थी एक रिक्वेस्टेड वीडियो। और अभी मुझे थोड़ी देर में डॉक्टर के पास जाना है, तो मैंने सोचा एक वीडियो कर लेती हूँ, क्योंकि अभी मैंने कुछ भी नहीं किया, नाश्ता वगैरह हो गया। चलिए, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो थी, मैंने आपकी रिक्वेस्ट पूरी कर दी है। और मुझे याद नहीं आ रहा है कोई एक जन थे, कोई एक रिक्वेस्ट किया था, मुझे भी करने की इच्छा थी। ये एक बार सोचा मैं भी करके देखती हूँ स्नीजिंग चैलेंज। मुझे स्नीज नहीं होती है, मुझे छींक नहीं आती है ज़्यादातर करके। नाक में पानी ज़रूर बढ़ गया, गंदा लगता है।
तो चलिए, ये थी मेरी छोटी सी वीडियो। अच्छा लगा हो, फन लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय, टेक केयर। ओम साई राम, सबका भला करेंगे। सो बाय एंड टेक केयर। बताइएगा जरूर स्नीज चैलेंज जो है वो कैसा लगा। हालांकि छींक आई ही नहीं तो मज़ा भी नहीं आया होगा ना। अब छींक आखिरकार मुझसे नहीं आई, नहीं से नहीं आई थोड़ा बहुत आया, वो बहुत छोटा सा छींक था, वो खांसी के साथ छींक आई थी। खांसी हो गया, नाक में पानी आ गया, आँख में पानी आ गया, लेकिन छींक नहीं आई। सो बाय एंड टेक केयर। अपना ध्यान रखिएगा प्लीज़। जो लोग नए जुड़ रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कम से कम 3 से 5 मिनट देख लीजिएगा, वीडियो को किसी तरह देख लीजिएगा। और सो जिन्होंने सब्सक्राइब किया उनको बहुत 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 धन्यवाद। प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। बाय एंड टेक केयर। ओम साई राम, सबका भला करेंगे। बाय। आपको छींक आ रही है तो आप लोग छींक दे वालो भैया, देखिए आपको दे रहे हैं।